दोस्तों अभी के टाइम पे ना एक छोटे से साउंड इफेक्ट क्या क्या कर सकता है, ये आप लोग अभी सुनो। और सुनो दोस्तों, और सुनो दोस्तों। दोस्तों है ना कुछ कमाल का ये साउंड इफेक्ट है। दोस्तों इस तरह का साउंड इफेक्ट जो है ना, अगर आप लोग भी अपने यूज करके और वीडियो को और नेक्स्ट लेवल तक का वीडियो बनाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए। दोस्तों इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा किस तरह से जो है ना आप लोग नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करेंगे और अपने वीडियो में किस तरह से इसका यूज करेंगे जिससे आपके वीडियो पे कॉपीराइट क्लेम ना आए। तो वीडियो को बिना स्किप किए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। इससे पहले अगर आप लोग चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके और वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट में बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मोबाइल की स्क्रीन पे आने के बाद में आप लोगों को गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद में ना आप लोगों को लिखना है यहाँ पे माई इंस्टेंट। माई इंस्टेंट लिखने के बाद में जो माई इंस्टेंट लिखने के बाद में यहाँ पे जो है ना आपको सबसे फर्स्ट वाला जो लिंक मिलेगा माई इंस्टेंट का, इसको आपको ओपन कर लेना है। इसको ओपन करने के बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है ना बहुत सारे आपको जो है ना साउंड इफेक्ट मिल जाएगा। जैसे मैं आपको एक सुना देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे जो है ना बहुत सारे साउंड इफेक्ट हैं, जैसे कोई सा भी सुन सकते हैं। तो इसमें बहुत सारे साउंड इफेक्ट है। आपको कोई सा भी जो भी डाउनलोड करना है ना उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के लिए क्या करना होगा, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे फाइल लिखा हुआ है ना यहाँ पे, मैं फर्स्ट वाले को बता रहा हूँ। ये फाइल लिखा हुआ है ना, इस पर हम लोग क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करते ही जो है ना यहाँ पे देखिए इसके नीचे जो है ना बहुत सारे ऑप्शन आ गए। अब यहाँ पे क्या करना है, हम लोग को डाउनलोड करना है। तो डाउनलोड वाले पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है। ये डाउनलोड का ऑप्शन है। डाउनलोड MP3 पे क्लिक कर लेंगे तो ये देखिए हमारा जो है डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है। अब मैं दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए डाउनलोड हो भी गया। तो ये डाउनलोड हो चुका है। अब इसी तरह जो है ना आप लोग जो भी साउंड इफेक्ट आपको डाउनलोड करना है उसको आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। इस पर क्लिक करना है आपको और यहाँ पे जो है डाउनलोड MP3 का ऑप्शन आएगा। आपको इस पर आपको सीधे से क्लिक कर देना है। देखिए ये भी डाउनलोड हो गया है। ये देखिए दोस्तों, तो इस तरह के जो है ना इसको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद में जो है ना आपको मैं बता देता हूँ वीडियो में अपने कैसे लगाना है इसको। तो इसके लिए सबसे पहले जैसे मैं ले लेता हूँ VN ऐप से एडिट करके मैं बता देता हूँ। VN ऐप पे क्या करना है, आपको अपना जो भी वीडियो है उसको सेलेक्ट कर लेना है। वीडियो को मैं वीडियो एक सेलेक्ट करके दिखा देता हूँ। तो ये मैं वीडियो ले लेता हूँ। इसको मैं सेलेक्ट कर लिया वीडियो को। वीडियो सेलेक्ट करने के बाद जैसे मुझे यहाँ पे साउंड इफेक्ट लगाना है तो क्या करना है, यहाँ पे जो है ना यहाँ पे देखिए म्यूजिक का ऑप्शन आ रहा है ऊपर में। ये म्यूजिक का ऊपर ऑप्शन आ रहा है। इस पर हम लोग क्लिक करेंगे और म्यूजिक वाले पे क्लिक करके यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। योर्स पे जाएंगे और उसके बाद में लाइब्रेरी में अपना ओपन कर लेना है। जैसे देखिए ये जो फा वाला जो था म्यूजिक यहाँ पे देखिए सुना दीजिए। तो ये फा वाला म्यूजिक है। अब इसको मुझे जो है ना इसको जो है ना ऐड करना है। तो इसके ऐड करने के लिए यूज पे यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पे यूज लिखा हुआ है, यूज पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे जो है ना सही का निशान आ रहा है यहाँ पे, ये नीचे में। इस पे हम लोग क्लिक करेंगे क्योंकि यहाँ पे बिट्स वगैरह लगाने का ऑप्शन है, तो आप लोग वो लगा सकते हैं। इस पे क्लिक करके जैसे देख सकते हैं ये जो है ना हमारा साउंड इफेक्ट लग चुका है। यहाँ पे लग चुका है। अब उसके बाद जो है ना आपको जो भी अपना वीडियो वगैरह ऐड करना है वो कर सकते हैं। तो इस तरीके से जो है ना आप लोग साउंड इफेक्ट को यहाँ पे लगा सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके और सब्सक्राइब जरूर कीजिए और कमेंट में बताइएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा। तो चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।